पता है भारत में है एक ऐसी जगह जहाँ पानी पर ही शॉप्स, घर, पोस्ट ऑफिस और एटीएम तक है। यह कश्मीर का डल लेक। 18 स्क्वायर किलोमीटर बड़ा ये लेक सुंदर तो है ही, साथ साथ 50,000 से ज्यादा लोगों का घर भी है जो ऐसी बोट हाउसेज में रहते हैं। ये लोग मेट्रो या ऑटो नहीं, ऐसी छोटी बोट शिकारा यूज करते हैं। ये बोट्स कश्मीर के दियोदार पेड़ की लकड़ी से बनती है और 10 सालों तक खराब नहीं होती। इसी लेक में सुबह सुबह सब्जी मंडी भी लगती है। भारत के लोग कितने अलग अलग तरीके से ट्रैवल करते हैं और रहते हैं ना। आपके स्टेट में है कुछ ऐसा यूनिक?